भारत की 3 सबसे गंदी ट्रेन। ये ट्रेन इतनी गंदी है कि इंडियन रेलवे को इनकी हजारों शिकायतें मिल चुकी है। ये ट्रेन कौन सी है चलिए जानते हैं। एक तरफ भारत में जहां वंदे भारत जैसी एडवांस ट्रेन लॉन्च हो चुकी है जो सफाई में मेट्रो से भी साफ है, दूसरी तरफ कुछ ट्रेनें ऐसी भी हैं जिनमें हर तरफ गंदगी ही गंदगी है। इसमें सबसे पहले नंबर पर आती है गरीब रथ एक्सप्रेस। ये ट्रेन पंजाब के अमृतसर से बिहार के सहरसा तक जाती है। इंडियन रेलवे को इस ट्रेन की रोज शिकायतें मिलती है, जिसमें सिंक से लेकर टॉयलेट कैबिन सभी जगह गंदगी फैली रहती है। इस लिस्ट में तेजस एक्सप्रेस दूसरे नंबर पर है। इसके लॉन्च होते ही लोगों ने इसे कूड़ेदान में बदल दिया, यहाँ तक कि लोग इसमें लगी एलसीडी तक उखाड़ कर ले गए। तीसरे नंबर पर है भारत की सबसे तेज ट्रेनों में शामिल दिल्ली डिब्रूगढ़ राजधानी एक्सप्रेस। इनमें गंदगी, पानी की कमी, कंबल चद्दर और सीटों के फटे होने की शिकायतें दर्ज की जाती है। वीडियो पसंद आई सब्सक्राइब करें।